नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश अडवाणी स्वास्तिक पिग फार्म भटनेर फार्म पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज हम आए हैं जिला गंगानगर, सूरतगढ़, पीपेरण गांव है दोस्तों। ये यहाँ पर दोस्तों पिग फार्म स्टेबल किया है सुनील गिरी जी ने, और ये हम ही से ट्रेनिंग लेकर गए हैं दोस्तों। तो हमारा ही स्टेबल कराया हुआ ये फार्म है, और हम देखेंगे ये मेन रोड पर है, ये NH है, ये मेन गेट है, और ये पूरा का पूरा फार्म है दोस्तों। ये जो है स्ट्रक्चर बना हुआ है, और बाकी का सारा जो एरिया है वो खुला है ताकि इन फ्यूचर ये बना सके। ये दोस्तों इन्होंने अपने लिए सब्जियां वगैरह उगाई हुई हैं ताकि जो भी यहाँ पर लेबर रहे वो यहाँ पर सब्जियों का आनंद उठा सके। ये दोस्तों सबमर्सिबल है, आप देखेंगे इसका 1 इंच का आउटपुट है, और बहुत ही इसका अप्रॉक्सीमेटली इन्होंने मुझे खर्चा बताया लमसम 30,000 रुपये इनका सारा इंक्लूड खुदाई वगैरह सारा इसमें 30,000 रुपये खर्चा आया है सबमर्सिबल में। दोस्तों इनका जो है वो ऑफिस है, रेस्ट रूम है, जो भी आप इसे कहें। मनोरंजन की व्यवस्थाएं की हुई है, यहाँ पर टीवी वगैरह है। आप हैं सुनील गिरी जी। सुनील जी आपने जो हमारे पास ट्रेनिंग वो कौन से बैच में ली थी? सर मैं जून के अंदर ली। अच्छा, जून बैच में आपने ट्रेनिंग ली थी। तो आपको अप्रोक्सीमेटली पिग फार्म स्टेबल किए को कितना टाइम हो गया है? 4 महीने। 4 महीने आपको हो गए। तो ओवरऑल आपने इस कंस्ट्रक्शन पर कितना खर्च किया है? सर टोटल 9 लाख रुपए। 9 लाख रुपए आपने खर्चा किया है। इसमें पशु कितने हैं आपके फिलहाल? अब मेरे पास सर 80 पशु हैं। 80 पशु हैं। इसमें बड़ी मादाएं कितनी हैं? बड़ी माताएं 5 हैं। 5 बड़ी मादाएं हैं, एक बड़ा नर है। और गिल्स कितनी है? टोटल है 50 मिनट। बहुत अच्छी बात है। देखेंगे हम अभी इनका फार्म, और इनका जो ओवरऑल जो अब जैसे कि खुला स्पेस है तो ये आपका फ्यूचर प्रोजेक्ट है। यहाँ पर आप जैसे अपना फार्म को बढ़ाते हैं तो यहाँ पर आप बनाएंगे। दोस्तों अलग अलग थ्योरी से फार्म बनते हैं, तो इन्होंने जो थ्योरी अपनाई है वो क्लोज थ्योरी अपनाई है। यहाँ पर पूरा बंद होगा, आप देखेंगे। हम आइए, ये दोस्तों हम देखेंगे इनका बाहर का जो स्वरूप है। अब इसमें 2-3 जो है एडवांटेज देखेंगे आप। सबसे पहला एडवांटेज ये निप्पल की पाइप है दोस्तों। ये निप्पल की पाइप कुछ भाई अंदर की तरफ रखते हैं तो ये गलत है। ये इनका जो है वो जुगाड़ है वो सस्ता भी है, सुंदर भी है और टिकाऊ भी है। बाहर की तरफ इन्होंने पाइप रखी है। फिर दूसरी बात आप देखेंगे जो नाली है, नाली भी इन्होंने बाहर की तरफ रखी है और अंदर से स्लोप देकर अंदर से पाइपें निकाल दी। ये आपका बहुत बढ़िया आइडिया था, अप्रिशिएट है। अच्छा, ये जो है ये जालीदार है ताकि अंदर मच्छर मक्खी ना घुस सके और वेंटिलेशन भी बढ़िया क्रिएट हो जाए। ये आपने बहुत बढ़िया आपने आइडिया अपनाया है। ओवरऑल इस फार्म पर कितना खर्चा हुआ है आपका? इस स्ट्रक्चर पे 4.5 लाख रुपए। अच्छा, इस स्ट्रक्चर पर 4.5 लाख रुपया है। ठीक है। चलिए अंदर चल कर देखते हैं। हाँ जी, ये आप देखेंगे ये वो राइट साइड थी, ये लेफ्ट साइड है। और इसमें आप देखेंगे कि इन्होंने लैट्रिन बाथरूम भी अटैच किया है, जो कि आपके फार्म में होना अति आवश्यक है। तो हम देखेंगे, अभी अंदर चलकर देखेंगे फार्म के अंदर की एक्टिविटीज़। हाँ जी सुनील जी। अच्छा सुनील जी, आपके यहाँ पर कितने कैबिन हैं और क्या साइज है उनका? 18 कैबिन है। 18 कैबिन है, 9 इस तरफ 9 इस तरफ। क्या साइज है कैबिन? 7 बाई 10 का एक कैबिन। 7 बाई 10। आप देखेंगे दोस्तों इनका जो गेट है वो काफ़ी मजबूत है, काफ़ी बढ़िया है, बहुत बढ़िया है। इसमें 2-4 एडिटिंग्स और हो सकती है, जैसे कि मुख्य तौर पर जो इनका जो नीचे का जो लेयर होना चाहिए थी वो संकरी होनी चाहिए थी, ताकि उसमें से थूथन बाहर ना निकाल सके पशु।
और ऊपर की खुली होनी चाहिए थी, बाकी ओवरऑल ठीक है। पर इसमें आप ये बहुत देखने वाली चीज़ है दोस्तों, ये जो स्पेस है ये मैक्सिमम 1 इंच तक होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर अपने छोटे बच्चे थूथन फंसा लेते हैं। और जैसे कि इस तरफ आप देखेंगे तो स्पेस थोड़ा सा ज़्यादा है, तो कई बार बच्चे बाहर भी निकलने की कोशिश करते हैं, नवजात शिशु। इस कंडीशन में वो बच्चे फंस जाते हैं। आप देखेंगे, आइए ये जो मादा है अभी बच्चों से हटाई है। हाँ बिल्कुल। कितने दिन हो गए इसको बच्चों से हटाई को? इसको 4 दिन हुए हैं। अच्छा, कितने बच्चे दिए थे इस मादा ने? इस माता ने 9 बच्चे दिए, 10 दिए थे एक। अच्छा, 9 जिंदा है। हाँ 9 दिन। अब आप देखेंगे दोस्तों, इसका जो ऊपर का ढांचा है ये कुछ इस तरीके का बना हुआ है और सारी सीमेंटेड टीन है दोस्तों। ये फाइबर ये गर्मियों में गर्म नहीं रहता है, बिल्कुल बिल्कुल निकलता है इसके अंदर। बिल्कुल बिल्कुल सही सही। अच्छा, ये जो कैबिन है दोस्तों, ये बड़ा कैबिन है, ये बड़ा कैबिन है और ये भी बड़ा कैबिन है। अब आप इसमें देखेंगे, ये इसमें कितने बच्चे हैं? इसमें सर 10 बच्चे हैं। 10 के 10 नर हैं। हाँ नर। ठीक है जी, धन्यवाद। अच्छा, अब दोस्तों आप ये देखेंगे, ये इन्होंने निप्पल लगाए हैं, बट सही मायने में निप्पल लगाने की जो थ्योरी है, साइंटिफिकली थ्योरी है, वो यूँ नहीं लगना चाहिए। निप्पल 45 डिग्री पर लगना चाहिए। जैसे कि मैं निवेदन करूँगा, इस कंडीशन में क्या होता है आपको मैं एडवांटेज बता देता हूँ 2-4। एक तो निप्पल जो है वो इतनी बाहर नहीं निकली होनी चाहिए, बिकॉज पशु जो है उसमें खाज करने की कोशिश करते हैं, और अगर बड़ा पशु इसमें खाज करेगा तो यथासंभव कुछ समय में ये टूट सकती है। तो आप कोशिश करें कि ये जो निप्पल का जो बाहरी सिरा है ये ही बाहर रहे और बाकी का सारा अंदर रहे। और ये जो सिस्टम है ये यूँ ना होकर आपका यूँ होना चाहिए, 45 डिग्री इसका रहना चाहिए। हाँ जी, ये जो मादा है इसके कितने बच्चे हैं सुनील जी? 9 बच्चे हैं। अच्छा, कितने दिनों के हैं ये आज? ये 20 दिनों के बच्चे हैं। अच्छा, 20 दिनों के बच्चे हैं। और दोस्तों ये 9 बच्चे हैं, इस मादा ने 10 बच्चे दिए थे। हाँ जी, हाँ जी, ये जो मादा है इसने कितने बच्चे दिए थे सुनील जी? 12 दिए थे, 12 है। अच्छा, 12 बच्चे दिए थे इस मादा ने और 12 के 12 जिंदा हैं। बहुत अच्छी बात है। तो दोस्तों इसका जो बल्ब है, जो गर्मेश देने के लिए सर्दी में आप इसको नीचे झुका कर और लगा सकते हैं। अब आप ये देखेंगे, इस मादा ने भी 10 बच्चे दिए थे और जो इनके बच्चे जिंदा की है वो क्वांटिटी 9 है। तो ओवरऑल इनके पास जो लिटर साइज है अप्रॉक्सीमेटली 10 का है दोस्तों। 10, क्योंकि इसने भी 10 दिए हैं, उसने भी 10 दिए हैं और इस मादा ने 12 दिए हैं। और मादाएं आपकी अप्रॉक्सीमेटली क्वांटिटी क्या है? ये इतनी है तो 10। अच्छा, ये देखेंगे दोस्तों, ये क्रीपर रूम है। ये वो रूम है जहाँ पर छोटे बच्चे वहाँ पर जाकर सेपरेट महसूस करते हैं। अब आप इसको किसी भी तरीके से बना सकते हैं, उन्होंने इसको इस तरीके से बनाया है। ठीक है जी। अभी देखेंगे दोस्तों, हम यहाँ पर हैं इनके फार्म के पिछले हिस्से में, और यहाँ पर इन्होंने धूप सेकने के लिए एक व्यवस्था की हुई है। ये जो मिट्टी है वो रेतीली है दोस्तों। अभी हम रेगिस्तानी इलाके में हैं तो मिट्टी रेतीली है और ये धूप सेकने के लिए इन्होंने व्यवस्था बनाई हुई है। तो सुनील जी, आप यहाँ पर पक्का फर्श बनाएंगे अभी? हाँ बिल्कुल सर। कितने टाइम में बनाएंगे? 4-5 दिनों के अंदर अंदर। अच्छा, कंस्ट्रक्शन जो है वो जारी है यहाँ पर। ये पक्का फर्श बनाने का कर रहे हैं और यहाँ पर पूरी धूप आती है, तो चाहें तो यहाँ पर एक कैबिन भी बना सकते हैं। तो ये इन्होंने धूप सेकने की व्यवस्था बनाई है, तो आप भी अपने अकॉर्डिंग आप इसको कर सकते हो। आपका कितना बड़ा फार्म है? अच्छा, ये है आपका नर। ठीक, आपके नर की जो लेंथ है वो बहुत बढ़िया है। हाँ जी सुनील जी, ये जो आपने ईंट है वो कौन सी इस्तेमाल की हुई है? ये फ्लाइएस की ईंटें हैं सर, थर्मल की। अच्छा, इसमें और इसमें रेट में क्या फ़र्क पड़ता है? इसमें 1000-1200 के रेट का है। अच्छा दोस्तों, अप्रॉक्सीमेटली 1000 रुपये ये ईंट सस्ती पड़ती है
तो आप अपना जो है वो खर्च बचाने के लिए ऐसे भी कुछ जो है उपाय कर सकते हैं। और मुख्य तौर पर आपका इन्वायरमेंट कैसा है आपके लोकल का, आप क्या क्या सुविधाएं कर सकते हैं अपने फार्म को कम से कम खर्चे करने के लिए। अब ये देखो ये धूप सेक रहे हैं बच्चे, तो ये भी बढ़िया व्यवस्था है। बट हम प्रेफर नहीं करते हैं कि मिट्टी में रहें, हम प्रेफर करते हैं कि नीचे फर्श तो हो ही। वो इन्होंने बताया कि 4-5 दिनों के अंदर यहाँ पर फर्श बन जाएगा। तो मुख्य तौर पर आपको जो है वो बिजनेस कैसा लगा, ये व्यवसाय कैसा लगा? बहुत बढ़िया व्यवसाय, बहुत बढ़िया। क्या नए लोगों को ये व्यवसाय करना चाहिए? बिल्कुल। थैंक यू दोस्तों, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपका बहुत बहुत अभिनंदन। हम आपको नए नए जो है वो जानकारियाँ देते रहते हैं और हम आपको और भी बहुत सारे फार्म विजिट करवाएंगे। अब आप यहाँ तक अगर आपने वीडियो देख लिया है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को खूब सारा शेयर करें। और आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अपना जो है वो ओपिनियन, अपना जो कोई भी आपका फैसला है दिमाग का भी आपको अच्छा लगा तो आप कमेंट कीजिए, आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अगर बुरा लगा तो डिसलाइक कीजिए, बट कोई प्रतिक्रिया आप जरूर दीजिएगा। आपका भाई सतीश अडवाणी फिर आपके सामने पेश होगा। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।